अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, दिस इज़ मोहम्मद आलम, लेक्चरर ऑफ बॉटनी, SMB कायदे आज़म हायर सेकेंडरी स्कूल दरसानु चन्नो। फर्दर इन पार्ट टू आई एक्सप्लेन द टाइप ऑफ ऑटोनॉमिक मूवमेंट। ऑटोनॉमिक मूवमेंट मूवमेंट टेक प्लेस ड्यू टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई। दिस मूवमेंट mostly present in plants, naturally occurring in DNA. Type of autonomic movement is number one, tectic movement. What is tectic movement? Internal cell or organisms move to response to stimuli. इसमें जो प्लांट की बॉडी होती है, एक्सटर्नल बॉडी और इंटरनल ऑर्गन्स और सेल और ऑर्गेनिज्म्स, उसके अंदर स्टिमुलाई के थ्रू सेल एक जगह से दूसरी जगह तक मूवमेंट करे तो उसको हम क्या कहते हैं, टैक्टिक मूवमेंट। टू टाइप ऑफ मूवमेंट, टैक्टिक मूवमेंट, नंबर वन पॉजिटिव टैक्टिक मूवमेंट और नेगेटिव टैक्टिक मूवमेंट। पॉजिटिव टैक्टिक मूवमेंट मीन्स टू वर्ड द स्टिमुलाई और नेगेटिव टैक्टिक मूवमेंट मीन्स अवे फ्रॉम द स्टिमुलाई। फॉर एग्जाम्पल फोटो टैक्टिक मूवमेंट, कीमोटैक्टिक मूवमेंट। फोटोटैक्टिक मूवमेंट मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस ड्यू टू द लाइट, मूवमेंट टेक प्लेस ड्यू टू द लाइट। फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ लीव एंड दिस इज अ क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट हेल्प इन द फोटोसिंथेसिस एंड फॉर्मेशन ऑफ फूड। व्हेन During the photosynthesis, sunlight come from this direction. Light reach on the surface of the leaves, then this chloroplast move toward the light. It means this chloroplast move toward the light. It means the chloroplast move one place to an other place. This is a phototactic movement. अगर light यहाँ आती है तो this chloroplast move to where the light. It means tactic movement means the movement in plants. Due to this movement, cells or organ or plant move from one body to other body or one place to another place is called tactic movement. So this is a phototactic movement and other is a chemotactic movement. Means movement take place through the chemical process, through the chemical means movement take place through the chemical. For example, plant has two parts, reproductive parts. Number one, sperm and ovum. Sperm and ovum is the part of flower. Flower is the reproductive part of plants. During the reproduction, during the pollination, sperm and ovum
आपस में कैसे कंबाइन होते हैं, कैसे फर्टिलाइज होते हैं। तो ओव्यूम क्या है? दिस इज अ सेल। स्पर्म, दिस इज अ सेल। ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन ये स्पर्म डायरेक्टली ओव्यूम के तरफ नहीं जाता, स्पर्म डायरेक्टली ओव्यूम के तरफ नहीं जाता, नहीं पहुंच पाता। इस वजह से ओव्यूम के अंदर एक केमिकल होता है जिसे हम कहते हैं न्यूक्लिक एसिड। जिसे क्या कहते हैं हम? न्यूक्लिक एसिड। ये ओव्यूम सीक्रेट करता है, ये ओव्यूम सीक्रेट करता है और इसके थ्रू ये स्पर्म ट्रेवल करते हैं ओव्यूम के तरफ थ्रू केमिकल पॉइंट ऑफ व्यू, और स्पर्म जाके ओव्यूम से कंबाइन होते हैं और फर्टिलाइजेशन होती है। तो इसको हम कहते हैं कीमोटैक्टिक मूवमेंट। मूवमेंट, कीमोटैक्टिक मूवमेंट मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस बाय द केमिकल्स, इस कॉल कीमोटैक्टिक मूवमेंट। एंड अदर टाइप ऑफ ऑटोनॉमिक मूवमेंट इज अ टर्गर मूवमेंट। What is a turgor movement? Movement take place due to loss or gain of water. Movement take place due to loss or gain of water is called turgor movement. For example, sleep movement, touch me not. Sleep movement, touch me not. Sleep movement में sleep movement is a type of turgor movement. During this movement, when any external part of any body, when touch the leaves of touch me not, when touch the leaf of touch me not, then due to that touching of leaves, then pressure exert through the leaf and a water loose from the leaves, water loose from the leaves, and then the leaves are closing, leaf are closing. This is called sleep movement. This movement is called turgor movement because during touching the water of leaves outside the leaf and then leaf is closed. Touch me not के जो plants के जो leaves है, अगर उसको किसी भी चीज़ से touch करेंगे, उस leaves के ऊपर pressure देंगे कि उनमें जो पानी, जो वाटर जमा होगा वो बाहर निकल जाएगा, वो लॉस हो जाएगा। इस वजह से ये लीव्स क्या होंगे? लूज हो जाएंगे। तो इसको हम क्या कहते हैं? स्लीप मूवमेंट। एंड अदर एग्जांपल इज एंड लीव्स, दिस इज अ स्टीम, this is a stem, this is a leaf. Between the stem and leaf presents petiole. In petiole presents a portion is called pilvinus. Pilvinus jab
स्टीम से इस पिलमिनियस के अंदर दो सेल्स होते हैं, इसके अंदर पानी भरा हुआ होता है। जब इसके निचले साइड के हिस्से पे प्रेशर बढ़ेगा तो पानी क्या होगा, लॉस हो जाएगा, बाहर एस क्रिएट हो जाएगा, और जो इरेक्ट है, इरेक्ट लीव्स है, फिर क्या होगा, लूज हो जाएगा। ये वाला हिस्सा क्या लूज हो गया, ठीक है। तो इस को हम कहते हैं टर्गर मोमेंट। टर्गर मोमेंट टेक प्लेस ड्यू टू द एक्सटर्नल प्रेशर और ड्यू टू द लॉस और गेन ऑफ द वाटर। फिर इसके अंदर जब पानी आएगा तो ये लीफ अपनी एक्चुअल हालत में आ जाएगा, एक्चुअल हालत में आ जाएगा। इसको हम कहते हैं टर्गर मोमेंट। आई अगेन रिपीट, टर्गर मोमेंट, मोमेंट ड्यू टू लॉस और गेन ऑफ वाटर इज कॉल्ड टर्गर मोमेंट। स्लीप मोमेंट इज अ टाइप ऑफ टर्गर मोमेंट। टच मी नॉट एक प्लांट है, बहुत सेंसिटिव होता है, इसके अंदर लीफ के अंदर पानी भरा हुआ होता है। जब भी हम इसे टच करते हैं, टच होने की वजह से इसके अंदर लीफ के अंदर जो पानी होता है वो लूज लॉस हो जाता है, बाहर निकल जाता है, जिसकी वजह से ये श्रिकेज हो जाता है, यानी इसके जो लीव्स है वो क्लोज हो जाते हैं। फिर 2-10 मिनट या 15 मिनट के बाद फिर से इसके अंदर पानी दोबारा आ जाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, टर्गर मोमेंट। ग्रोथ मोमेंट, ग्रोथ मोमेंट इज द टाइप ऑफ ऑटोनॉमिक मोमेंट। दीज आर ड्यू टू द डिफरेंशियल ग्रोथ। इस मोमेंट में मुख्तलफ डायरेक्शन के हिसाब से ग्रोथ होती है। फॉर एग्जाम्पल, क्लोजिंग ऑफ बड, ओपनिंग ऑफ बड, ग्रोथ ऑफ अपर पार्ट ऑफ प्लांट, ग्रोथ ऑफ लोअर पार्ट ऑफ प्लांट्स, दिस इज अ ग्रोथ मोमेंट। देयर आर टू टाइप ऑफ ग्रोथ मोमेंट। नंबर वन, एपिनेस्टी, हाइपोनेस्टी। एपिनेस्टी इज अ मोमेंट। इन दिस मोमेंट इट टेक प्लेस इन द प्रेजेंस ऑफ एक्जन एट अपर सरफेस आर ओपनिंग ऑफ द बड। एपिनेस्टी में क्या होता है, जो प्लांट की ग्रोथ होती है वो अपर पोर्शन, अपर पार्ट वाले हिस्सों में जो भी उसके टिश्यूज होते हैं, ऑर्गान्स होते हैं या पार्ट्स होते हैं, उसमें ये ग्रोथ होती है। उस यानी कि ग्रोथ टेक प्लेस अपर पार्ट ऑफ प्लांट्स। फॉर एग्जांपल, इसके अंदर एक हार्मोन्स होता है, उसको हम क्या कहते हैं, एक्जन हार्मोन्स। एक्जन हार्मोन बेसिकली प्रेजेंट इन द टिप पोर्शन ऑफ द लीव्स, टिप पोर्शन ऑफ द ब्रांचेस। दीज हार्मोन्स हेल्प द अपर पार्ट ऑफ द प्लांट्स। एपिनेस्टी में क्या होता है, ये खास तौर पर जो प्लांट के ऊपर वाले हिस्सों में होते हैं ग्रोथ करने में हेल्प करता है, ग्रोथ करने में हेल्प करता है, वो है एक्जन हार्मोन्स। इसकी वजह से जो भी प्लांट के ऊपर वाले हिस्से हैं, ऊपर वाले पार्ट्स हैं, वो मूवमेंट करेंगे या ग्रोथ करेंगे अपर साइड की तरफ, उसको हम क्या कहते हैं, एपिनेस्टी। हाइपोनेस्टी, एपिनेस्टी में फॉर एग्जांपल बड है, ये बड क्या है, बिल्कुल भी क्लोज है, और जब ये ग्रोथ करती है या ओपन होती है तो ये इस तरीके से अपर पोर्शन के तरफ से ये क्या होती है, ओपन होती है, ग्रोथ भी करती है और ओपन भी होती है, उसको हम कहते हैं ओपनिंग ऑफ बड। ओपनिंग ऑफ बड इज द टाइप ऑफ एपिनेस्टी मोमेंट। हाइपोनेस्टी मोमेंट इट टेक प्लेस इन द जेब्रिलाइन एट लोअर सरफेस और
क्लोजिंग बर्थ। इसमें एक और हार्मोन्स होता है ड्यूरिंग ग्रोथ के टाइम में जो प्लांट के लोअर पोर्शन में मूवमेंट होती है, उसमें इस हार्मोन्स का बहुत इन्वॉल्वमेंट होता है। इसकी वजह से वो क्या होता है कि प्लांट के जो हिस्से होते हैं वो ग्रोथ करते हैं, लेकिन निचले हिस्सों वाली तरफ से, या उसमें जो बड होती हैं फ्लावर के अंदर जो बड होती हैं, या जो एक लीफ का हिस्सा होता है एक्स्ट्रा ग्रोथ होती है, वो क्या होती है या क्लोज हो जाती है, ठीक है, बंद हो जाती है, या वो जो हेल्प करते हैं निचले टाइप वाले हिस्सों की तरफ हेल्प करती है। दिस इज टाइप ऑफ हाइपोनेस्टी। नाउ स्टूडेंट वी स्टार्ट द सेकंड टाइप ऑफ मूवमेंट इन प्लांट, पेराटोनिक मूवमेंट। पेराटोनिक मूवमेंट इज द टाइप ऑफ मूवमेंट टेक प्लेस ड्यू टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई। ये जो मूवमेंट होती है प्लांट के अंदर वो एक्सटर्नल स्टिमुलाई की मदद से होती है, यानी जो बाहर से जो भी स्टिमुलाई होते हैं प्लांट से अटैच होते हैं, उनकी वजह से जो प्लांट के अंदर और बाहर जो मूवमेंट होती है उनको क्या कहते हैं, पेराटोनिक मूवमेंट। देयर आर टाइप्स ऑफ पेराटोनिक मूवमेंट। नंबर वन ट्रॉपिक मूवमेंट। नंबर वन ट्रॉपिक मूवमेंट। ट्रॉपिक मूवमेंट मूवमेंट ऑफ होल प्लांट्स आर ऑर्गन अवे आर टुवर्ड स्टिमुला। जो प्लांट की मूवमेंट है, प्लांट के सारे बॉडी की मूवमेंट है, वो मूवमेंट जहाँ तो स्टिमुलाई की टुवर्ड स्टिमुलाई मूवमेंट करेंगे या फॉरवर्ड स्टिमुलाई मूवमेंट करें, यानी किसी भी ऑब्जेक्ट से किसी भी चीज़ की तरफ वो मूवमेंट करेंगी, या उनसे वो नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू पे वो मूवमेंट करेगी, ठीक है। तो ट्रॉपिक मूवमेंट मूवमेंट ऑफ होल प्लांट्स और ऑर्गन अवे आर टुवर्ड द स्टिमुलाई। देयर आर फाइव टाइप्स ऑफ ट्रॉपिक मूवमेंट। नंबर वन फोटोट्रॉपिज्म। फोटोट्रॉपिज्म, फोटोट्रॉपिज्म का मतलब है कि मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द लाइट, यानि प्लांट के अंदर वो मूवमेंट, प्लांट में वो मूवमेंट होती है जो लाइट के थ्रू मूवमेंट हो, यानि इसमें जो स्टिमुलाई हो, जो स्टिमुलाई हो वो लाइट के तहत प्लांट के अंदर मूवमेंट हो, तो उसको क्या कहते हैं, फोटोट्रॉपिज्म। फॉर एग्जांपल ये गुंबला है, इसके अंदर एक प्लांट है, इसके अंदर एक प्लांट है, ठीक है। जब सनलाइट इसके ऊपर आती है और इसको कवर कर रहे हैं एक बॉक्स से, और यहाँ से एक जगह है जहाँ से लाइट क्रॉस कर रही है अंदर इस बॉक्स से, तो जब ये लाइट इस प्लांट के ऊपर आएगी तो ये प्लांट अपना डायरेक्शन चेंज कर लेगा, ये प्लांट अपना डायरेक्शन चेंज कर लेगा टुवर्ड द स्टिमुलाई, टुवर्ड द स्टिमुलाई, तो हम इसको क्या कहते हैं, फोटो ट्रॉपिज्म मूवमेंट, ठीक है। फोटोट्रॉपिज्म मूवमेंट मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द लाइट, या अदर वर्ड मूवमेंट रेस्पॉन्स ड्यू टू द लाइट, वो मूवमेंट जो लाइट के रेस्पॉन्स के थ्रू अपना डायरेक्शन चेंज करे, तो उनको हम क्या कहते हैं, फोटोट्रॉपिज्म। पहले ये सीधा था प्लांट, ठीक है, जब इसके ऊपर लाइट की शुआ आए तो ये इसने अपना क्या क्या डायरेक्शन चेंज कर दिया टुवर्ड द स्टिमुलाई, टुवर्ड लाइट, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं फोटोट्रॉपिज्म। इसके बाद है
जियोट्रॉपिज्म, जियोट्रॉपिज्म मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द ग्रेविटी, मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द ग्रेविटी। फॉर एग्जाम्पल ये अर्थ है, जमीन है, यानी ये सॉइल है, ये प्लांट है, रूट्स है, और ये लीव्स स्टीम है। ठीक है, ये क्या सेकंड टाइप क्या है? जियोट्रॉपिज्म। जियोट्रॉपिज्म इज मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द ग्रेविटी। यहाँ दो टाइप की मूवमेंट हो रही है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म, एक नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। तो ये ग्रेविटेशन के उलट में मूवमेंट कर रही है, यानी ऊपर की तरफ मूवमेंट कर रही है, यानी नेगेटिव मूवमेंट कर रही है, और ये ग्रेविटेशनल नीचे यानी पॉजिटिव मूवमेंट कर रही है। तो यहाँ जो रूट्स की मूवमेंट होगी, ये मूवमेंट ड्यू टू ग्रेविटेशन, ग्रेविटी, ड्यू टू ग्रेविटी के तहत जो मूवमेंट होती है उसको क्या कहते हैं? जियोट्रॉपिज्म। ठीक है, जियोट्रॉपिज्म मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द ग्रेविटी, यानी मूवमेंट रेस्पॉन्स टेक प्लेस ड्यू टू द ग्रेविटी, इसका जियोट्रॉपिज्म। उसके बाद नंबर थ्री है, नंबर थ्री केमोट्रॉपिज्म, मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द केमिकल्स, मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द केमिकल्स। फॉर एग्जाम्पल ये फंजा है, ये फंजा है, ठीक है, इसके बॉडी को क्या कहते हैं? माइसिलियम। और इसमें एक छोटी छोटी सी बॉडीज होती हैं, रूट लाइक स्ट्रक्चर, उसको हम कहते हैं हाइफिया। उसको क्या कहते हैं हम? हाइफिया। तो जब दो फंजाई आपस में मिलेंगे, यानी उसके बीच में रिप्रोडक्शन होगा, कंजुकेशन होगी, तो ये फॉर एग्जांपल फीमेल है और ये मेल है, तो फीमेल एक केमिकल सीक्रेट करेगी, इस केमिकल सीक्रेट करने की वजह से मेल हाइफिया मूव करेगा टुवर्ड द फीमेल और कंबाइन होकर कॉन्जुकेट होंगे, कॉन्जुकेट होकर फर्टिलाइजेशन करेंगे। इस प्रोसेस को कहते हैं कीमोट्रॉपिज्म। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? कीमोट्रॉपिज्म। कीमोट्रॉपिज्म मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द केमिकल। उसके बाद नंबर फोर है हाइड्रोट्रॉपिज्म। हाइड्रो से मुराद है कि वाटर, ट्रॉपिज्म से मुराद है मूवमेंट। मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द वाटर, मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द वाटर इज कॉल्ड हाइड्रोट्रॉपिज्म। फॉर एग्जांपल ये एक नदी है, यहाँ से पानी जा रहा है, क्रॉस हो रहा है, और यहाँ से एक प्लांट है, उसकी रूट्स हैं, ठीक है, तो वो रूट्स जो मूवमेंट करेंगी टुवर्ड
उसके जो स्टिमुलाई करेंगे वो पानी की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं हाइड्रोट्रॉपिज्म। इट मींस हाइड्रोट्रॉपिज्म में मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द वाटर, यानी जो रूट्स हैं वो वाटर की तरफ मूव कर रही हैं, तो इसको क्या कहेंगे हम, हाइड्रोट्रॉपिज्म। लास्ट नंबर है थिग्मोट्रॉपिज्म। थिग्मोट्रॉपिज्म मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट यानि दो चीज़ों का मिलना, उसको क्या कहेंगे, यानि कॉन्टैक्ट और टच। कोई भी प्लांट किसी भी ऑब्जेक्ट से टच होगा और उनके थ्रू मूवमेंट करेगा तो उनको कहेंगे थिग्मोट्रॉपिज्म। मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द कॉन्टैक्ट और टच। फॉर एग्जांपल ये एक दीवार है, और यहाँ से एक पौधा है जिसे हम कहते हैं क्रीपिंग, और इस दीवार में से एक रूप लटका हुआ है, ठीक है। वो टच हो रहा है किससे, इस प्लांट से, क्रीपिंग से टच हो रहा है, और जब ये इससे टच होगा आहिस्ता आहिस्ता ये प्लांट क्या होगा, ऊपर की तरफ मूवमेंट करना शुरू होगा, ऊपर की तरफ मूवमेंट करना शुरू करेगा और रूप के थ्रू और वाल के थ्रू ऊपर बढ़ता जाएगा। इसको कहते हैं थिग्मोट्रॉपिज्म। इट मीन्स मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द कॉन्टैक्ट और टच। ये प्लांट किसी भी ऑब्जेक्ट से टच होता है और उनसे चिपक कर और उस ऊपर की तरफ मूवमेंट शुरू करता है, इसको हम क्या कहते हैं, थिग्मोट्रॉपिज्म, यानी मूवमेंट टेक प्लेस थ्रू द कॉन्टैक्ट और टच। स्टूडेंट दिस इज अ मूवमेंट टाइप ऑफ मूवमेंट, पैराटोनिक मूवमेंट, एंड पैराटोमिक मूवमेंट डिवाइड इनटू टू पार्ट्स, नंबर वन ट्रॉपिक मूवमेंट और नास्टिक मूवमेंट। टुडे ओनली वी एक्सप्लेन द ऑटोनॉमिक मूवमेंट, टाइप ऑफ ऑटोनॉमिक मूवमेंट, पैराटोनिक मूवमेंट एंड टाइप ऑफ पैराटोनिक मूवमेंट, और पैराटोनिक मूवमेंट फर्दर डिवाइड है ट्रॉपिक मूवमेंट, ट्रॉपिक मूवमेंट फर्दर डिवाइड है फाइव टाइप्स ऑफ ट्रॉपिक मूवमेंट। उसमें फोटोट्रॉपिज्म है, जियोट्रॉपिज्म, कीमोट्रॉपिज्म, हाइड्रोट्रॉपिज्म, थिग्मोट्रॉपिज्म। एंड नेक्स्ट लेक्चर यही कंटिन्यू करेंगे पार्ट नंबर 3 में, टाइप ऑफ पैराटोनिक मूवमेंट का एक टाइप स्टार्ट करेंगे। द नेम ऑफ दिस टाइप ऑफ मूवमेंट इज नास्टिक मूवमेंट। अल्लाह हाफिज़।